सोनी कहाँ जा रही है? चलो चलो चलो, आप भी चलो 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 चलो। देखो कैसे खेल रही है। देखो कैसा वो साइड गई है खेलने। अब ये छोटे बच्चे हैं, बड़े नहीं है, बहुत छोटे बच्चे हैं। आप लोगों को बिल्ली पसंद है? किस किस को पसंद है कमेंट में कर जरूर करके बताना। सोनिया, आप लोग को हमारी फिश भी दिखाती हूँ कैसे खेल रही है। गोल्डी, गोल्डी, देखो छुप के बैठी, देखिए गोल्डी। देखो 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 कैसे कैसे खेल रहे, कैसा अभी सो के उठे हैं, अभी बहुत खेल रहे हैं लोग। ठीक है। वहां पे नहीं है ना, उसके साथ तुम लोग खेलो। नानी उसको बंद करके रखो, चूजे को। देखो कैसा खेल रहे। ए चल उधर। कहाँ गई है नानी?